दोपहर के 12 बज गए हैं और थोड़ा सा काम घर पे हम करवा रहे हैं। यहाँ पे जो है छोटा सा लेंटर गिरवा के और पानी वाले टंकियाँ रखवाएंगे। ये हमारे मिस्त्री जी शैलेश, नाम क्या पूरा? शैलेश कुमार। काम अच्छा से आता तेरे को? और ये भाई मेहनती बंदा भाई है। कितना क्विंटल माल चढ़ा दिया इसने? 11 क्विंटल माल चढ़ा दिया। 2 घंटे के अंदर 11 क्विंटल माल चढ़ा दिया भाई ने। और अभी भी लगा हुआ है भाई, मेहनती बंदा है भाई। और सुबह एक बंदा लाए थे, 1 कट्टा सीमेंट का चढ़ाया और 2 बट्ठल क्रेशर के चढ़ाए और वो तो भाग्य भी छोड़ गए। अब देखते हैं शाम तक ही लेंटर लगा देते हैं क्या। सो हे गाइस, गुड आफ्टरनून। दोपहर के 12 बज गए हैं और थोड़ा सा काम घर पे हम करवा रहे हैं। यहाँ पे जो है छोटा सा लेंटर गिरवा के और पानी वाले टंकियाँ रखवाएंगे। ये हमारे मिस्त्री जी शैलेश, तो नाम क्या पूरा? शैलेश कुमार। शैलेश कुमार। काम अच्छा से आता तेरे को? नहीं आता? वो तो वो नहीं मिलेगा, फिर काम नहीं मिलेगा आगे अगर अच्छे से काम नहीं किया तो। अच्छे से काम करियो। ये हमारे बाबा जी का चेला शैलेश कुमार, यूपी से। और ये भाई मेहनती बंदा भाई है। कितना क्विंटल माल चढ़ा दिया इसने? 11 क्विंटल माल चढ़ा दिया। 2 घंटे के अंदर 11 क्विंटल माल चढ़ा दिया भाई ने, दूसरी मंजिल के ऊपर। 3 कट्टे सीमेंट और 3 कट्टे सीमेंट। और अभी भी लगा हुआ है भाई, मेहनती बंदा है भाई। और सुबह एक बंदा लाए थे, 1 कट्टा सीमेंट का चढ़ाया और 2 बट्ठल क्रेशर के चढ़ाए और वो तो भाग्य भी छोड़ गए। फिर ये भाई मिला हमको भाई, मेहनती है, काम लगा हुआ है। और ये वो लगा हुआ बस। अब देखते हैं शाम तक ही लेंटर लगा देते हैं क्या। लगा ही देंगे शायद मेरे हिसाब से तो, क्योंकि आज मौसम ठीक है, ज़्यादा गर्मी भी नहीं है अभी फ़िलहाल तो। अभी इतनी गर्मी कहाँ आती है यार, इतनी गर्मी अभी तो गर्मी पड़नी शुरू है। अभी तो अप्रैल शुरू ही हुआ है, अभी तो पड़ा है मई पड़ी है, जून जुलाई काफ़ी महीने पड़े। अभी तो जब गर्मी होगी फिर पता लगेगा गर्मी क्या होती है तुमको। फिर तेरा रंग गोरा आ जाएगा। देखिए शैलेश, दिखाइए अभी रंग दिखाई तेरा, फिर तेरा रंग गोरा आ जाएगा बढ़िया वाला। ये टंकी यहाँ पे ऊपर जाएगी भाई, वहाँ पे लेंटर लगने के बाद, और एक टंकी हो रहेगी। अभी छोटा सा काम करवाना है घर पे। किसी को काम करवाना हो इस मिस्त्री को संपर्क करें, ये बड़ी फास्ट प्लास्टर करता है। ये भी हमारा हो गया मसाला रेडी, मसाला घुल गया भाई। डाला इसमें पानी और वो करा अपनी शटरिंग। बदल देखो ज़बरदस्त है ऊपर। और ये भाई डाल दी इसमें पानी, मसाला आ गया तैयार। और वो शबी उड़ा रहा पतंग। शबी देख, देख लो भाई, उसको गर्मी नहीं लगती। अभी हो गया अभी लंच टाइम और सभी जो है मिस्त्री और मजदूर वो चला गया। मिलते हैं ब्रेक के बाद। A few moments later. सो भाई हम आ गए आफ्टर ब्रेक के बाद, लंच हो गया। अब करते हैं अगला काम। और पीछे मौसम देखो, मौसम क्या बदल देखो पीछे, कितना ज़बरदस्त व्यू है ना, ज़बरदस्त। चलो ऊपर चलते हैं अब शैलेश बा के पास। आगे शैलेश बा, हम भी आगे ऊपर। लो भी हम भी आगे ऊपर। और ये देखो बदल देखो पीछे, ज़बरदस्त। और सूरज देवता, ये लगा शैलेश बा, यहाँ पे लगा रहे हैं हम लेंटर। बस कुछ ही समय में लगा देंगे लेंटर और उसके बाद सबकी छुट्टी। मसाला भी रेडी है। और ये और है क्या? मिलते हैं। काम कर ले, तू खाली वीडियो बनाने में लग गया। वो दिखता तो ये है तेरे ना। लेंटर का पैसा इसी में निकलेगा। इसका ये लग रहा है तो ये भी बड़ा है। हैं? ये बस 2 मिनट के लिए सारे जितने लेंटर का पैसा है ना, इसमें से निकाल देंगे हम। देखिए अब हम बांध देते इसकी तारे, मिस्त्री करवा देते हेल्प थोड़ी सी, हो नहीं करना चिपना बस।
बराबर है ना भाई, ये देख यार, अंदर बाहर नहीं ना है, हैं? अंदर बाहर। कौन सा बार है? वो आगे सरिया बराबर रखने हाँ, वो दीवार बराबर है बस। अंदर बाहर नहीं है। यार तूने तो आज सैलेस वाह पक्का काम कर दिया मेरा। लो भी तारे बंद गई दबा दब लगाया थे लेंटर इसका, लाइट भी गई। लो भाई फाइनली काम हो गया शुरू। और ये देखो, ये देखो लपेट दिया पूरा, और ऊपर लगा हुआ है लिस्बा, ये भैया लगा हुआ है। और थोड़ा सा काम रहेगा पेंडिंग, और उसके बाद हो जाएगा अपना लेंटर पूरा। और करीबन 1 हफ्ता लगेगा उसको सूखने में। उसके बाद रखाई जाएगी उस पर पानी का टैंक। चलो दिखाते हैं वो ऊपर चल के। अभी हम आ गए ऊपर, और ये रहा देखो स्लेस, और ये रहा हमारा काम। छोटा सा ही काम है भाई, ज़्यादा बड़ा काम नहीं है, क्योंकि इसको ऊपर रखे जाएंगे पानी की टंकी। उसकी जैसे अभी मौसम हो गया ठंडा, बदल हो गए, बदल तो हो गए पर बारिश ना आ जाएगी, अपना हो जाएगा लेंटर ख़राब। इस्त्री हो जाएगा थोड़ा सा काम पेंटिंग। कितना रह गया? कितना रह गया? आधा से ज़्यादा लग गया। थोड़ा सा रह गया, मतलब सर जाएगा फिर तो। ना सरेगा तो है ना सामान। चल देखते हैं। तो अभी बारिश आ गई थी और मैं लेने गया था तिरपाल, और देखो चलते बदल थे। और अभी कुछ पता नहीं कि शाम को या रात को बारिश आ सकती है या नहीं। अभी बदल गरज रहे हैं, क्योंकि हमारा भी काम पूरा नहीं हुआ है और लेंटर गिल्ला है। कल सुबह आ जाए बारिश, जितनी मर्जी, कोई टेंशन नहीं है। सो वही हाथ थक गए, काम हो गया पूरा, और अब नहाएंगे धोएंगे और सोएंगे। मिलते हैं अगले व्लॉग में। बाय बाय।